हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका फार्मासिस्ट दानिश और आज हम बात करेंगे ड्राई कफ़ यानी कि सूखी खांसी और वेट कफ़ यानी कि गीली खांसी के बारे में कि ड्राई कफ़ के और वेट कफ़ के होने के क्या क्या मेन रीज़न होते हैं, क्या क्या कारण होते हैं, ये किन वजह से होती हैं और इनको ठीक करने के लिए किन किन सिरप्स को यूज़ किया जाता है। ड्राई कफ़ को ठीक करने के लिए किस तरह की सिरप्स को यूज़ करते हैं, वेट कफ़ को ठीक करने के लिए किस तरह की कफ़ सिरप्स को यूज़ करते हैं। तो आज हम इस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे। तो ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, इस वीडियो को आप लास्ट तक देखें। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स सबसे पहले बात करें हम ड्राई कफ़ की, तो इसको सूखी खांसी बोलते हैं। इसको नॉन प्रोडक्टिव कफ़ भी बोलते हैं। नॉन प्रोडक्टिव कफ़ वो कफ़ होती है जिसमें कि खांसी के साथ कोई भी म्यूकस या किसी भी तरह का कोई फैल्ग नहीं आता है। इसमें केवल खांसी का एक सूखा धस्का लगता है। बात करें वेट कफ़ की, तो इसको गीली खांसी बोलते हैं। इसको प्रोडक्टिव कफ़ भी बोलते हैं। प्रोडक्टिव कफ़ वो कफ़ होती है जिसमें खांसी के साथ म्यूकस या फैल्गम आता है। इसको चेस्टिक कफ़ भी बोला जाता है क्योंकि जनरली इसमें लंग्स इन्वॉल्व होते हैं। तो ये डिफरेंस होता है ड्राई कफ़ का और वेट कफ़ का। अब बात करें ड्राई कफ़ के जो मेन मुख्य कारण होते हैं, किन वजह से ड्राई कफ़ होती है। तो ड्राई कफ़ इरिटेंट्स की वजह से हो सकती है, जैसे कि पोल्यूशन है, डस्ट है या कोई केमिकल इरिटेंट है, उसको हम इन्हेल कर लें, उसके हम संपर्क में आ जाएं, तो उसकी वजह से भी ड्राई कफ़ होती है। बैक्टीरियल इन्फेक्शन इसका मेन कारण हो सकता है ड्राई कफ़ का, या वायरल इन्फेक्शन की वजह से भी ड्राई कफ़ हो सकती है। कोविड-19 भी एक मुख्य कारण है ड्राई कफ़ का। कोविड-19 में जो ड्राई कफ़ की इंटेंसिटी होती है, फ्रीक्वेंसी होती है, वो काफ़ी ज़्यादा होती है। इसके अलावा अस्थमा भी एक मुख्य कारण है ड्राई कफ़ का। अस्थमा में जो हमारी ब्रोंकियल स्मूथ मसल्स होती हैं, जो श्वास नलियाएँ होती हैं, उनमें सूजन आ जाती है, वो सिकुड़ जाती हैं, नैरो हो जाती हैं, एक ब्रोंको कंस्ट्रिक्शन हो जाता है उनका, जिसकी वजह से सूखा धस्का लगता है। इसके अलावा जीआरडी, जिसको कि गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स डिसीज़ बोलते हैं, ये भी एक ड्राई कफ़ का एक मेन रीज़न होता है। इसमें हमारे जो पेट में गैस्ट्रिक एसिड बनता है, जब वो ज़्यादा मात्रा में बनता है, ज़्यादा मात्रा में रिलीज़ होता है, तो हमारे फूड पाइप, जिसको कि खाने की नली, इसोफेगस बोलते हैं, वहाँ तक आता है और उसकी लाइनिंग, उसकी झिल्ली को इरिटेट करता है, जिससे कि ड्राई कफ़ होती है। इसके अलावा एस इनहिबिटर्स की वजह से भी ड्राई कफ़ होती है। एस इनहिबिटर्स ये मेडिसिन का ग्रुप है जिसको कि हाई ब्लड प्रेशर को नॉर्मल करने के लिए यूज़ किया जाता है। इसमें जैसे लिसनोप्रिल मेडिसिन होती है या एनालाप्रिल मेडिसिन होती है, तो इनको हाई ब्लड प्रेशर को नॉर्मल करने के लिए यूज़ किया जाता है। तो इनका ड्राई कफ़ एक साइड इफ़ेक्ट होता है। जो लोग एस इनहिबिटर्स यूज़ करते हैं उनमें 20% पेशेंट जो होते हैं वो ड्राई कफ़ को एक्सपीरियंस करते हैं। इसके अलावा लंग कैंसर की वजह से भी ड्राई कफ़ होती है। पोस्ट नासल ड्रिप भी एक मुख्य कारण है ड्राई कफ़ का। इसमें नाक से और हमारा जो साइनस कैविटी होती है, वहाँ से जब म्यूकस थ्रोट में ड्रिप होता है, गिरता है, तो वो भी एक मेन कारण होता है ड्राई कफ़ का। इसके अलावा ड्राइनेस ऑफ थ्रोट, यानी कि अगर गले में खुश्की है, रूखापन है, तो उसकी वजह से भी ड्राई कफ़ होती है। तो ये कुछ मुख्य कारण हैं सूखी खांसी के होने के। अब बात करें गीली खांसी के मुख्य कारणों की, उनके मेन कॉजेज़ की, तो गीली खांसी अस्थमा की वजह से होती है। जैसे कि आपको मैंने बताया कि ये अस्थमा में जो ब्रोंको कंस्ट्रिक्शन हो जाता है, सांस की नलियाँ सूज जाती हैं, उनमें वो नैरो हो जाती हैं, जिससे सांस लेने में परेशानी होती है। साथ में काफ़ी म्यूकस भी आता है। इसके अलावा कोल्ड फ्लू भी वेट कफ़ का एक मेन रीज़न होता है। बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से वेट कफ़ होती है। सीओपीडी की वजह से भी वेट कफ़ होती है। सीओपीडी को क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पुल्मोनरी डिसीज़ बोलते हैं। ये लंग्स की एक क्रोनिक इन्फ्लेमेटरी कंडीशन होती है। इसमें जो वायु मार्ग होते हैं उसमें सूजन आ जाती है, स्वेलिंग आ जाती है, जो एयर फ्लो होता है वो ऑब्स्ट्रक्ट हो जाता है, CO2 जो शरीर से बाहर नहीं आ पाती है। तो सीओपीडी भी एक मेन रीज़न होता है वेट कफ़ का। और जनरली जो लोग लंबे समय तक स्मोकिंग करते हैं, सिगरेट्स पीते हैं, उनको सीओपीडी की प्रॉब्लम होती है और ये काफ़ी परेशान करने वाली कंडीशन होती है। इसके अलावा वेट कफ़ वायरल इन्फेक्शन की वजह से भी हो सकती है। ब्रोंकाइटिस भी इसका एक मेन रीज़न होता है। ब्रोंकाइटिस में ब्रोंकल स्मूथ मसल्स में स्वेलिंग आ जाती है, वहाँ वो पतली हो जाती हैं, ब्रोंको कंस्ट्रिक्शन हो जाता है और उसमें काफ़ी म्यूकस इकट्ठा हो जाता है। खांसी में काफ़ी ज़्यादा म्यूकस आता है, चेस्ट में काफ़ी पेन रहता है। इसके अलावा न्यूमोनिया भी एक मेन रीज़न है वेट कफ़ का। न्यूमोनिया में जो एल्वुलाई होती हैं, जिनको एयर सैक्स बोलते हैं, जहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का एक्सचेंज होता है, उनमें बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन की वजह से म्यूकस फिल हो जाता है, जिसकी वजह से काफ़ी खांसी होती है, चेस्ट में काफ़ी दर्द होता है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ हो जाती है और खांसी के साथ काफ़ी म्यूकस भी आता है। इसके अलावा ब्रोंकिएक्टासिस भी एक कंडीशन होती है जो कि वेट कफ़ का एक मेन रीज़न होती है। ब्रोंकिएक्टासिस में जो ब्रोंकल स्मूथ मसल्स होती हैं, श्वास नलियाँ होती हैं, वो अपने नॉर्मल साइज़ से बड़ी हो जाती हैं
और उनमें काफ़ी स्टिकी म्यूकस, काफ़ी थिक और काफ़ी स्टिकी म्यूकस इकट्ठा हो जाता है और उसके निकलने में काफ़ी परेशानी होती है और वो म्यूकस खांसी के साथ काफ़ी ज़्यादा मात्रा में आता है। तो ब्रोंकिएक्टासिस भी वेट कफ का एक मेन रीज़न है। इसके अलावा सिस्टिक फाइब्रोसिस भी वेट कफ का एक मेन रीज़न है। सिस्टिक फाइब्रोसिस एक ये जेनेटिक कंडीशन होती है, ये बचपन में ही आ जाती है और इसमें जो सांस की नलियाँ होती हैं, जो ब्रोंकाई होती हैं, उसमें काफ़ी स्टिकी म्यूकस, काफ़ी थिक, काफ़ी गाढ़ा म्यूकस इकट्ठा हो जाता है। तो ये कुछ रीज़न्स होते हैं, मेन कारण होते हैं वेट कफ के। तो अब हमने डिस्कस किया है कि ड्राई कफ और वेट कफ में हमने डिफरेंस बताया है कि क्या डिफरेंस है। हमने इसके कॉजेज़ के बारे में, इन दोनों खांसी के जो मुख्य कारण होते हैं उनके बारे में डिस्कस किया। अब हम बात करेंगे ड्राई कफ को और वेट कफ को ठीक करने के लिए किन किन कफ सिरप्स को यूज़ किया जाता है, इनका क्या कंपोजिशन होता है, किस तरह से ये वर्क करती हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे ड्राई कफ को ठीक करने के लिए किन किन कफ सिरप्स को यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे हम इसके कंपोजिशन की, तो वो डेक्सामेथासोन का और क्लोरफेनेरामाइन मीडिएट का कंपोजिशन होता है। इसको CPM भी बोलते हैं, क्लोरफेनेरामाइन मीडिएट को। डेक्सामेथासोन ये एक एंटी टिश्यू मेडिसिन होती है, इसको कफ सप्रेसेंट भी बोलते हैं। ब्रेन में जो कफ सेंटर होता है उसकी एक्टिविटी को रिड्यूस करती है, जिससे कि सूखी खांसी में आराम मिलता है। क्लोरफेनेरामाइन मीडिएट ये एक एंटी एलर्जिक मेडिसिन होती है, इसको एंटीहिस्टामिनिक मेडिसिन भी कहते हैं। जो ड्राई कफ के साथ आँख नाक से पानी का आना, गले में खराश का होना, छींकों का आना, इस तरह के जो सिम्टम्स होते हैं ये उनको ठीक करती है। बात करें इस कॉम्बिनेशन के कुछ फेमस ब्रांड्स की, तो ये कोडेक्स DX के नाम से आता है, जो कि फाइज़र कंपनी का है, और फेंसिडिल के नाम से आता है, फेंसिल DX, जो कि एबॉट कंपनी का है। इसके अलावा बात करें दूसरे कंपोजिशन की, दूसरे कॉम्बिनेशन की, तो ये डेक्सामेथासोन, क्लोरफेनेरामाइन मीडिएट और फिनाइलेफ्रिन का कॉम्बिनेशन होता है। इसमें डेक्सामेथासोन ये एक एंटी टिश्यू मेडिसिन होती है, ड्राई कफ को रोकती है, CPM एंटी एलर्जिक होती है, और फिनाइलेफ्रिन ये एक नासल डिकॉन्जेस्टेंट ड्रग होती है। जब सूखी खांसी के साथ नाक बंद हो जाती है, नासल कंजेशन होता है, तो ये नाक को खोलने का काम करती है। ये एक नासल डिकॉन्जेस्टेंट मेडिसिन होती है। ये कॉम्बिनेशन जो होता है, ये कॉम्बिनेशन ड्राई कफ को ठीक करने के लिए बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। बात करें इसके कुछ फेमस ब्रांड की, तो ये एस्कोरिल D+ के नाम से आता है, जो कि ग्लेनमार्क कंपनी का है। इसके अलावा ये एस्थाकाइंड DX के नाम से आता है, जो कि मैनकाइंड कंपनी का है। चेरिकॉफ के नाम से आता है, जो कि सन फार्मा कंपनी का है। इसके अलावा टस्क्यू DX के नाम से आता है, जो कि ब्लू क्रॉस कंपनी का है। तो ये कुछ फेमस ब्रांड हैं इस कॉम्बिनेशन के, जो कि मार्केट में काफ़ी ज़्यादा सेल होते हैं, काफ़ी डॉक्टर्स उनको यूज़ करते हैं। अब बात करें ड्राई कफ को ठीक करने वाले तीसरी मेडिसिन के, तीसरे मॉलिक्यूल के बारे में, तो इसको लेवोक्लोरपेरास्टिन बोलते हैं। ये भी एक एंटी टिश्यू मेडिसिन होती है, कफ सप्रेसेंट इसको बोलते हैं। ये भी ब्रेन में कफ सेंटर की एक्टिविटी को रिड्यूस करती है, जिससे कि ड्राई कफ में काफ़ी आराम मिलता है। बात करें लेवोक्लोरपेरास्टिन के कुछ फेमस ब्रांड की, तो ये ल्यूपिटस के नाम से आता है, जो कि लुपिन कंपनी का है। इसके अलावा गिरिलिंगटस L के नाम से आता है, जो कि फ्रैंको इंडियन कंपनी का है। इसके अलावा ये ज़ीरोटस के नाम से भी आता है, जो कि एरिस्टो कंपनी का है। ये इस मॉलिक्यूल के कुछ फेमस ब्रांड हैं। बात करें अब चौथे मेडिसिन की, जो कि ड्राई कफ को ठीक करने में यूज़ की जाती है, ये लीवोड्रोपोपिजिन होती है। ये भी एक एंटी टिश्यू मेडिसिन होती है, ब्रेन में कफ सेंटर की एक्टिविटी को रिड्यूस करती है, जिससे कि ड्राई कफ में रिलीफ मिलता है। बात करें लीवोड्रोपोपिजिन के कुछ फेमस ब्रांड की, तो ये रेसवास के नाम से आता है। ये एक बहुत फेमस ब्रांड है, डॉक्टर रेड्डी कंपनी का आता है। इसके अलावा ये रेपिटस प्लस के नाम से भी आता है, जो कि मैक्लोइड कंपनी का है। ये भी मार्केट में काफ़ी ज़्यादा सेल होता है। इसके अलावा ड्रोपीजीन के नाम से भी आता है, जो कि इंडोको कंपनी का है। तो ड्राई कफ को यानी कि सूखी खांसी को ठीक करने के लिए ये मेडिसिन यूज़ की जाती हैं। ये इसके कुछ फेमस ब्रांड हैं, जो काफ़ी डॉक्टर्स अच्छी तरह से इनको फ्रीली यूज़ करते हैं।
अब बात करें वेट कफ को यानी कि गीली खांसी को ठीक करने के लिए किन किन मेडिसिन को, किन सिरप्स को यूज़ किया जाता है, उनकी क्या कंपोजिशन होते हैं। तो बात करें सबसे पहले कम्बिनेशन की, तो ये टर्बुटालिन, ब्रोमहेक्सिन और गुआफेनिसिन का कम्बिनेशन होता है। कुछ कंपनियाँ ब्रोमहेक्सिन की जगह एम्ब्रोक्सोल को भी यूज़ करती हैं। दोनों मेडिसिन का एक ही काम होता है। बात करें टर्बुटालिन के काम की, तो ये एक ब्रोंकोडायलेटर मेडिसिन होती है। ये जो ब्रोंकल स्मूथ मसल्स जो श्वास नलियाँ होती हैं उनको ये खोलती है, उनको डायलेट करती है और उनको रिलैक्स भी करती है, जिससे कि जब हम सांस लेते हैं सांस लेने में आसानी होती है और जो म्यूकस इकट्ठा हुआ होता है उसको निकलने में भी आसानी होती है। बात करें ब्रोमहेक्सिन की और एम्ब्रोक्सोल की, तो ये एक म्यूकोलाइटिक और म्यूकोकाइनेटिक मेडिसिन होती है। ये जो श्वास की नलियों में जो काफ़ी स्टिकी, काफ़ी गाढ़ा थिक म्यूकस जमा हुआ होता है उसको ये पतला करती हैं। जो फेल्गम होता है या जो म्यूकस होता है उसमें डाइसल्फाइड बॉन्ड होते हैं, तो ये उन डाइसल्फाइड बॉन्ड को ब्रेक करती है, जिससे कि जो फेल्गम होता है वो काफ़ी पतला हो जाता है। इसके अलावा ये म्यूकोकाइनेटिक का काम भी करती हैं, ये म्यूकस को बाहर निकालने का काम भी करती हैं। गुआफेनिसिन ये एक एक्सपेक्टोरेंट मेडिसिन होती है। ये खांसी के द्वारा सांस की नली में जो बलगम जमा हुआ था उसको बाहर निकालती है। बात करें इस कॉम्बिनेशन के कुछ फेमस ब्रांड की, तो ये एस्कोरिल प्लस एक्सपेक्टोरेंट के नाम से आता है, जो कि ग्लेनमार्क कंपनी का है। इसके अलावा अस्थाकाइन के नाम से भी आता है, जो कि मैनकाइन कंपनी का है। इसके अलावा टस्क्यू एक्स के नाम से आता है, जो कि ब्लू क्रॉस कंपनी का है। और एम्ब्रोलाइट के नाम से भी आता है, एम्ब्रोलाइट एस के नाम से भी आता है, जो कि टैबलेट इंडिया कंपनी का है। इसके अलावा इसके और काफ़ी ब्रांड्स मार्केट में अवेलेबल हैं। अब बात करें वेट कफ को ठीक करने के लिए यूज़ होने वाले दूसरे कम्बिनेशन के बारे में, तो ये लीवोसल्बुटामोल, एम्ब्रोक्सोल और गुआफेनिसिन का कम्बिनेशन होता है। इसमें लीवोसल्बुटामोल ये ब्रोंकोडायलेटर मेडिसिन होती है, एम्ब्रोक्सोल म्यूकोलाइटिक म्यूकाइनेटिक मेडिसिन होती है और गुआफेनिसिन एक्सपेक्टोरेंट मेडिसिन होती है। बात करें इसके कुछ फेमस ब्रांड की, तो अगेन ये एस्कोरिल एलएस के नाम से आता है, जो कि ग्लेनमार्क का है। चेरिकॉफ एलएस के नाम से आता है, जो कि सन फार्मा का है। सोलविन एलएस के नाम से आता है, जो कि इप्का कंपनी का है। इसके अलावा एस्थलिन एक्स के नाम से भी आता है, जो कि सिप्ला कंपनी का है। ये इस कम्बिनेशन के कुछ फेमस ब्रांड हैं, काफ़ी डॉक्टर्स इसको फ्रीली यूज़ करते हैं। अब बात करें तीसरे कम्बिनेशन की, जो कि वेट कफ को ठीक करने के लिए यूज़ किया जाता है, तो इसमें सल्बुटामोल और एम्ब्रोक्सोल की कफ सिरप्स आती हैं। सल्बुटामोल ये एक स्ट्रॉन्ग ब्रोंकोडायलेटर मेडिसिन होती है। ये ब्रोंकल स्मूथ मसल्स को रिलैक्स करती है, उनको डायलेट करती है, जिससे कि सांस लेने में आसानी होती है, फेल्गम आसानी से बाहर निकलता है। और एम्ब्रोक्सोल ये म्यूकोकाइनेटिक म्यूकोलाइटिक मेडिसिन होती है। तो ये कम्बिनेशन भी काफ़ी यूज़ किया जाता है, काफ़ी ओल्ड कम्बिनेशन है ये और काफ़ी इफेक्टिव मेडिसिन भी है ये। बात करें से कुछ फेमस ब्रांड्स की, तो ये एम्ब्रोडिल एस के नाम से आता है, जो कि एरिस्टो कंपनी का है। और म्यूकोरेक्स ए के नाम से आता है, जो कि सोलेस कंपनी का है। इसके अलावा इसके और भी काफ़ी ब्रांड्स मार्केट में अवेलेबल हैं। तो फ्रेंड्स, ये कुछ कम्बिनेशन है, कुछ फेमस कफ सिरप्स हैं, जो कि वेट कफ और ड्राई कफ को ठीक करने के लिए यूज़ की जाती हैं। तो आज हमने इस वीडियो में देखा कि ड्राई कफ और वेट कफ का क्या डिफरेंस होता है और इनके ड्राई कफ और वेट कफ के होने के मुख्य कारण क्या होते हैं और इन दोनों खांसियों को ठीक करने के लिए किन किन सिरप्स को यूज़ किया जाता है और वो किस तरह से वर्क करती हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस करें, जिससे कि मेरा जो भी नया वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। थैंक यू फ्रेंड्स।